बच्चों के लिए हम लेके आए काफ़ी बढ़िया प्लेन शूटिंग गन। जी हाँ, ये गन से गोली नहीं निकलती, ये गन से प्लेन जो है वो निकलता है। काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की ये गन है और ये मिल जाएगी सिर्फ 201 रुपये में। ऑनलाइन देखने जाओगे तो ये गन जो है 500 रुपये से कम में नहीं मिलेगी। इसके अंदर ऐसे ऐसे प्लेन जो है, मतलब कि एरोप्लेन जो है वो मिल जाते हैं और साथ ही साथ मिल जाती है गन। यहाँ पे इसको ओपन करके आपको प्लेन को लोड करना है और इसे लोड करने के बाद कुछ इस तरीके से लोड करने के बाद यहाँ से शूट होता है। काफ़ी अमेजिंग गैजेट है। ऐसे ही अमेजिंग गैजेट्स देखना चाहते हो, टॉयस देखना चाहते हो या फिर 4000 से ज़्यादा प्रोडक्ट देखना चाहते हो तो जल्दी से विजिट करो हमारी वेबसाइट www.diodap.com।